नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले टच DX साइरप के बारे में। इसे कब देना चाहिए कब नहीं, वैसे भी इसे बहुत सारे लोग आमतौर पे मेडिकल पे यूँ ही मांग लेते हैं नाम से। और टच DX ये सूखी खांसी में काम आती है और इसमें एक कॉम्बिनेशन ड्रग्स है जिसमें डेक्स्ट्रोमेथासोन, क्लोरोफेनेरामाइन एंड फिनेराफिनाइल CHL पाया जाता है। इसमें कौन सी चीज़ कितने mg में पाई जाती है? इसमें डेक्स्ट्रोमेथासोन 15 mg, क्लोरोफेनेरामाइन 2 mg एंड हाइड्रोक्लोराइड 5 mg। ये हर 5 ml के हिसाब से मात्रा दी गई है और इसकी MRP 110 रुपये है। ये ग्लूकोज द्वारा निर्मित की जाती है, एक ब्रांडेड दवा है। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें अगली जानकारी किस चीज़ की चाहिए।